हेलो दोस्तों, नमस्ते। देखिए, आज हम अपना आंगन में पौधा को लगा रहे हैं दोस्तों। देखिए कितना सुंदर मेरा आंगन पौधा से हरा भरा है। पौधा लगाने से बहुत अच्छा लगता है दोस्तों। बच्चा लोग को भी बहुत पसंद है। इसलिए आप लोग को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।